हाय एवरीवन, कैसे हैं दोस्तों। आपको अपने साइंस टेक्नोलॉजी में स्वागत है दोस्तों। जैसा कि आप जानते हैं, आज मैं एक बार फिर आप लोगों को सिरप, जो कि आप देख सकते हैं मेरे पास सिरप है, ये पेटेंट ब्रांडेड मेडिसिन्स है। ये सिरप ड्राई कफ के लिए है, जो कि बहुत पेटेंट ब्रांडेड बेनिफिशियल है। ये कोडिस्टार एनएफ सिरप है। कोडिस्टार एनएफ सिरप के बारे में मैं पूरी जानकारी दूंगा, यानी कि संपूर्ण जानकारी देंगे दोस्तों। आप मेरे साथ बने रहें, विल बी कंटिन्यू। हम बता दें आपको, ये जो कोडिस्टार सिरप है ये 100 ml में आती है दोस्तों। और ये जो है कोडिस्टार सिरप, ये कफ सिरप के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि गले में जलन, छींक आना और नाक बहने की कंडीशंस में, और खांसी जैसी अस्थायी रूप से और लिमिटेड खांसी आ रही है, तो उससे छुटकारा पाने के लिए कोरेक्स डीएस का उपयोग किया जाता है। और इसमें जो इसका साल्ट है, फार्मूला है, क्लोरोफेनिरामाइन होता है, और साथ में डेक्सोमेथोर्फेन होता है, जो सक्रिय तत्व होते हैं। जैसे कि हम कह सकते हैं क्लोरोफेनिक, जो इसमें केमिकल होता है, ये एक एंटी एलर्जिक दवा होती है। जबकि डेक्सोमेथोर्फेन जो होता है, ये एक खांसी को दबाने वाली, कह सकते हैं कोडिस्टार कफ सिरप होती है। और साथ ही में जैसे ये जो दवा है डॉक्टर के निर्देशानुसार दी जाने वाली ये दवाएं होती हैं। डॉक्टर के अकॉर्डिंग इसकी खुराक डोज निर्धारित की जाती है। और साथ ही में ये जो है, इसके उपयोग से पहले कोडिस्टार के जो सिरप आप देख रहे हैं, इसके उपयोग से पहले बोतल को अच्छे तरीके से ऐसे सेक करना चाहिए दवा को, यानी कि प्रॉपर तरीके से वो मिक्स हो जाए। और दोस्तों, इस दवा के सामान्य साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। जैसे कि हम बता दें, सुस्ती आना, नींद, पेट में कुछ गड़बड़ी या चक्कर आने जैसे सिम्टम्स इसमें देखने को मिलते हैं, अधिकतर शॉर्ट टर्म के लिए, कुछ समय के लिए दोस्तों। और समय के साथ तेज़ी से कह सकते हैं कि आपको कोडिस्टार डिलक्स कफ सिरप जो है, ये आपको बहुत जल्दी रिस्पांस देता है, और इसके रिस्पांस से व्यक्ति को बहुत रिलीफ मिलता है। और साथ में इसके सेवन करने से, मतलब इसको ज़्यादा सेवन करने से आपको बचना भी होता है, क्योंकि कोई भी चीज़ होती है, अगर लंबे समय तक आप उसका उपयोग करेंगे तो उसके कुछ बेसिक साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जो आपके लिए हानिकारक होते हैं। और हम आपको बता दें, ये कोडिस्टार जो सिरप होती है, ये आपको मार्केट में 150 के समथिंग मिलेगी 100 ml, ठीक है। और इसका जो इस्तेमाल है, जो यूज है, जुकाम और खांसी के लिए किया जाता है। और साइड इफ़ेक्ट्स जैसे कि मैंने बताया आपको, सुस्ती, चक्कर आना, पेट खराब होना, सिर दर्द और जी मछली जैसे सिम्टम्स आ सकते हैं आपको। और अगर हम थेरेपी की बात करें, खांसी और सर्दी की दवा है, थेरेपी मतलब यूज। और कोडिस्टार DX 100 ml सिरप की बोतल में आती है, जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों। ये जो कोडिस्टार कफ सिरप है, गले और कह सकते हैं जो नालियाँ होती हैं गले की, और उसमें जैसे जलन हो गई, छींक आना, खांसी जैसे, नाक बहने में, इन सब चीज़ों को कम करती है। और जो सामान्य सर्दी और अन्य कह सकते हैं श्वसन की जो नली है, नली में एलर्जी जैसे जो सिम्टम्स हैं, उनमें बहुत रिलीफ देती है। हमें भी बहुत ज़्यादा खांसी आ रही थी, और इसी के सेवन से मैं ठीक हो पाया हूँ, तो इसलिए मैं इस पर एक सिरप मतलब वीडियो आपको बना रहा हूँ दोस्तों। ये देख सकते हैं कोडिस्टार सिरप है, और इस पर मैं वीडियो बना रहा हूँ। और बता दें, कोडिस्टार जो सिरप है, इसके कुछ प्रतिबंध भी हैं। जैसे कि अगर आपके पास क्लोरोफेनिरामाइन, डेक्सोमेथोर्फेन या कोडिस्टार सिरप के किसी अन्य घटक से एलर्जी है, जैसे अगर आपको जैसे सोडियम ऑक्सीबेट हो गया जैसी दवाएं ले रहे हैं अगर आप, और दिन की अगर ऐसी दवाएं आप यूज कर रहे हैं, ले रहे हैं, तो दिन की
कह सकते हैं नींद को रोकने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और कह सकते हैं जैसे क्लास मोनोअमाइन ऑक्सीडेज हो गया, इनहिबिट से किसी जो बहुत। और साथ ही में हम बता दें जैसे कि ये जो कोडी स्टार है, कोडी स्टार जो सिरप है, जैसे कि मैंने बताया था इसके जो बेसिक साइड इफ़ेक्ट्स हैं, चक्कर आना, थकान, सुस्ती, नींद आना, पेट खराब, सिर दर्द, जी मछली, ऐसे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। और साथ ही में अगर और साथ ही में हम बता दें अगर जो ड्राइविंग कर रहे हैं, ड्राइविंग की सिचुएशंस कंडीशंस में क्या होता है, तो कोडी स्टार DX जो खांसी का सिरप है, इसके साइड इफ़ेक्ट्स के रूप में दृष्टि और सुस्ती को धुंधला करता है। अगर गाड़ी चला रहे हैं तो आपको कम दिखाई देगा, कुछ धुंधलापन दिखाई देगा, जो आपके लिए बहुत ही हानिकारक सिद्ध होता है ड्राइविंग के लिए। और हम बता दें अगर आप शराब का सेवन कर रहे हैं तो कोडी स्टार जो उसका सिरप है खांसी का, तो सुस्ती आएगी, नींद आएगी। इसलिए अगर आप इसे शराब के साथ सेवन करते हैं तो यह सुस्ती या नींद को अधिकतर कर सकता है और ज़्यादा कर सकता है। और कफ सिरप से इलाज के दौरान शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, मतलब इसको पीते समय आप शराब का सेवन बिल्कुल ना करें दोस्तों। और हम बता दें आपको कोडी स्टार DX जो कफ सिरप की बोतल आती है, और इसका जो इस्तेमाल करने का तरीका होता है तो डॉक्टर के अकॉर्डिंग बताए गए हुए रूल्स रेगुलेशन के अकॉर्डिंग ही आपको यूज करना है पहली चीज़। और इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह से इसको हिला लें, मिक्स कर लें, और फिर एक मापक विधि है उसके अकॉर्डिंग इसको इस्तेमाल करें। और 24 घंटों में 4 से अधिक खुराक ना लें दोस्तों, यानी कि 6 चौक 24, 6 घंटे के अंतराल पे लेना होता है। और कोडी स्टार जो DX 100 ml की कप सिरप की जो बोतल है, तो कह सकते हैं इसको 25 से कम तापमान पर और सूखी जगहों पर इसको रखना होता है। और हम बता दें कुछ छोटी छोटी जानकारियां हैं जो जानना आपके लिए बहुत ही आवश्यक है। जैसे कि कोडी स्टार जो खांसी और सर्दी के लिए तैयार किया गया, जिसका इस्तेमाल गले में जलन से राहत और नाक और गले में एलर्जी जैसे सिम्टमों से छुटकारा पाने के लिए किया जाता है। और साथ ही में बता दें जैसे कोडी स्टार DX जब लें तो इसकी जो खुराक है 2 से कम साल के बच्चों को ना दें। छोटी छोटी जानकारियां हैं, मोटी बातें हैं, जानना बड़ा आवश्यक है। और बता दें दोस्तों जो कोडी स्टार ये DX और क्या कहते हैं कोडी स्टार NF ये जो सिरप है, ये सिरप आपको कोडी स्टार DX शुरू करने से पहले अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आपको ये जो मेडिसिन्स है ये डॉक्टर के कंसल्ट और सलाह के अकॉर्डिंग ही लेना होगा। ये सब चीज़ों का आपको बहुत ही ध्यान रखना होगा। और हम बता दें आपको ये जो सिरप है, इस सिरप में साल्ट की बात करेंगे, कंपोजिशन की बात करेंगे, तो इसमें जो कंपोजिशन होता है कोडीन फॉस्फेट IP 10 mg होता है दोस्तों। और साथ ही में 1.25 mg इसमें ट्राई प्रोलियोडीन हाइड्रोक्लोराइड IP होता है। ये 2 साल्ट इसमें अवेलेबल होते हैं इस सिरप में। और पेटेंट ब्रांडेड है, मैनकाइंड कंपनी का है। और साथ ही में आपने अगर अभी तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी वीडियो हम डालें तो सबसे पहले आप तक पहुँचे।